एक शेर बहुत सारे बच्चों को किडनैप करके एक ट्रक में भरकर ले जा रहा था। फिर वो शेर अपने अड्डे पर पहुंचता है और सारे बच्चों को ट्रक से बाहर निकालता है। ये बात एक बकरी को पता चलती है। वो जाकर अपनी दोस्त गाय को बताती है। फिर बकरी, गाय, घोड़ा, ऊंट और गधा ये सब मिलकर एक गैंग बनाते हैं और शेर के अड्डे पर पहुंचते हैं। वहां ये सभी जानवर शेर से लड़ते हैं और बच्चों को छुड़ा लेते हैं। फिर सारे जानवर बच्चों को उनके उनके घर छोड़कर वापस आते हैं। फिर सारे जानवर रोने लगते हैं क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था।